أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جی بیٹا، 9th کلاس. آج ہم نے جو چیپٹر سٹارٹ کرنا ہے اس ویک کا بیٹا، جو ہمارے پاس سلیبس ہے وہ یونٹ نمبر 8 ہے بچوں، کیمیکل ریئیکٹیویٹی. یہ بیٹا ہمارا لاسٹ چیپٹر ہے. یہاں پر بیٹا ہماری ریویژن فیز جو ہے کمپلیٹ ہو جائے گا. یہ جو لاسٹ چیپٹر ہے ہمارے اس ویک کا، تو آج ہم اس کو کرنا ہے، اس کو سیکھنا ہے. اس میں ہم بیٹا آج جو پڑھیں گے وہ ہم میٹل کے اباؤٹ پڑھیں گے. میٹل کیا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جس میں میٹلس، پھر اس کا الیکٹرو پوزیٹیو کریکٹر، پھر الیکٹرو پوزیٹیو کریکٹر اور آئنائزیشن، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح نان میٹل ہے اس یونٹ میں، اور نان میٹل کے بعد الیکٹرو نیگیٹیو کریکٹر ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر ان کو بیٹا ہم نے گروپ میں بتانا ہوتا ہے کہ یہ گروپ میں ڈیکریز ہوتی ہے یا انکریز ہوتی ہے. اسی طرح پھر پیریڈ میں ڈسکشن کرنی ہوتی ہے کہ ڈسکشن یہ پیریڈ کے اندر انکریز ہوں گی یا ڈیکریز ہوں گی. تو ابھی ہم اسٹارٹ کرتے ہیں بیٹا میٹل سے، ٹھیک ہے؟ پیج نمبر بچوں ہمارے پاس ہے 139. میٹل بیٹا کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیں بیٹا، جو میٹل ہوتے ہیں نا، ایسے ایلیمنٹ ہیں جن کے اوپر پوزیٹیو چارج ہوتا ہے. میٹل کیا ہے؟ میں نے شروع میں پہلے بھی میں نے بھی شروع میں آپ لوگوں کی بات کرائی تھی، جب ہم یونٹ نمبر 3 سیکھ رہے تھے نا، تو اس میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ جو پیریوڈک ٹیبل ہے اس میں 80% جو ہے نا ہمارے پاس جو ہے ایسے ایلیمنٹس ہیں جو میٹل سے، باقی جو ہے 20% ہمارے پاس ایسے رستے ہیں جو نان میٹل اور میٹلائٹس. یعنی پیریوڈک ٹیبل میں بھی جو میجورٹی آف ایلیمنٹ ہیں ہمارے پاس سے میٹل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب میٹل جو ہیں ان پر بیٹا پوزیٹیو چارج ہوتا ہے. میٹل جو ان پر چارج ہوتا ہے پر پوزیٹیو چارج ہوتا ہے میٹل کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اور سیکنڈلی بیٹا یہ الیکٹران کو جو ہے نا لاس کرتی ہے. میٹل کے اندر یہ ابیلٹی ہوتی ہے، یہ میٹل کی کیریکٹرسٹک ہوتی ہے، تو یہ الیکٹران کو جو ہے نا لاس کرتی ہے بیٹا. دیکھیں جو میٹل جتنے الیکٹران لاس کرے گی اس میں اتنا ہی زیادہ بیٹا جو ہے الیکٹرو پوزیٹیو کریکٹر ہوتا ہے. ابھی ہم نے اس کو جو ہے نا کچھ کلاسیفائی کر کی، کچھ اس میں کافی موسٹ ریئیکٹیو میٹل ہوتی ہے، کچھ بیٹا ماڈریٹ ریئیکٹیو ہوتی ہے، اور کچھ بچے اس میں ہوتی ہیں لیسٹ ریئیکٹیو. اب جو ماڈریٹ ریئیکٹیو ہوں گی وہ کون سی ہوتی ہیں بیٹا؟ پوٹاشیم ہو گئی، جیسے سوڈیم، کیلشیم ہو گئی، میگنیشیم، الومینیم. یہ ایسی میٹل ہیں بچوں جو کیا ہوتی ہیں، بہت زیادہ ویری ریئیکٹیو ہوتی ہیں. اسی طرح پھر ماڈریٹ ریئیکٹیو، جیسے زنک ہو گیا، آئرن، ٹین اینڈ لیڈ. یہ بیٹا کیا ہوتی ہیں؟ ماڈریٹ ریئیکٹیو ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ الیکٹران میں سے بھی لاس ہوتا ہے لیکن یہ ماڈریٹ ہوتی ہیں. اسی طرح پھر لیس ریئیکٹیو اور نوبل، جیسے کاپر ہو گئی ہیں بیٹا، سلور ہو گئی ہیں، گولڈ ہو گئی ہیں. یہ ایسی ایلیمنٹ ہے، ایسی میٹل ہے بچوں، یہ بیٹا کیا ہوتی ہیں؟ لیسٹ ریئیکٹیو، سب سے لیس ریئیکٹیو ہیں. ہم کہیں گے یہ کیا ہے؟ لیس ریئیکٹیو ایلیمنٹس بیٹا کہلاتے ہیں. ایلیمنٹ بچوں یہ کیا کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اب دیکھیں پیریوڈک ٹیبل میں ہم یہ ساتھ مجھے دیا گیا ہے ماڈرن پیریوڈک ٹیبل، دیکھو گروپ 1 اور 2 ہمارے پاس کیا ہوتی ہیں؟ ہیوی میٹل ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جو 3 سے 12 تک یہ ہیوی میٹل ہوں گی. انہیں ہیوی میٹل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ ٹرانزیشن میٹل کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی 1 سے لے کر 12 تک ہمارے پاس میٹل ہی ہے. تو 1 اور 2 لائٹ میٹل،
और ग्रुप थ्री से रहेगा ग्रुप 12 तक, ये सारी की सारी घटक है आपको एज ए मेटल। ठीक है, इसी तरह जो हमारे पास नॉन मेटल है, नॉन मेटल हमारे पास क्या होती है 13 से लेकर 17 तक, ग्रुप 13 से लेकर 17 तक ये टल हमारे पास क्या होती है नॉन मेटल। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज आ रही है बच्चों, पहले इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज बताएगा और फिर बेटा इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज बताएगा। ठीक है, कि जो फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स है मेटल की, देखिए हम यहाँ नंबर वन को अगर थोड़ा सा रिकॉल करें तो वहाँ से बेटा ये चीज़ हम सीख कर आए थे, फिजिकल प्रॉपर्टीज है किसी भी एलिमेंट की, किसी कंपाउंड की, किसी भी एटम्स की, जो उसकी तबल खसूसियात बयान करती है, यानी उसके मेल्टिंग पॉइंट क्या है, उसके बॉइलिंग पॉइंट क्या है, उसके कलर क्या है, और कंडक्टर है या नॉन कंडक्टर है, ये चीज़ें बेटा बताती है। और जो केमिकल प्रॉपर्टीज है बच्चों वो बताती है कि ये इलेक्ट्रॉन लॉस कर सकती है या गेन करती है, ये एलिमेंट के साथ मिलकर ऑक्साइड बनाएगी, बेसिक ऑक्साइड बना देती है, एसिटिक ऑक्साइड बनाएगी, यानी इसके रिएक्शन बताते हैं। तो हमने सीखा था कि ये केमिकली रिएक्शन बनाते हैं बच्चों। अब पहले इसकी वन बाई वन हम करते हैं फिजिकली करेक्टरिस्टिक्स, जो इसकी फिजिकली करेक्टरिस्टिक्स है बेटा वो हम जो है ना पहले वन बाई वन वो हम बच्चों डिस्कस करेंगे इसमें। जी बोला देखिए, ऑलमोस्ट कहता है जो ऑल मेटल होती है ना वो क्या होगी सॉलिड होती है। ठीक है बेटा, ये मर्करी की, क्योंकि मर्करी जो है वो लिक्विड फॉर्म में बच्चों होती है। ठीक है, क्या कहते हैं कि जितने भी बेटा हमारे पास मेटल्स हैं वो सब की सब क्या होती हैं सॉलिड, सिवाय बेटा किसके मर्करी के। इसी तरह देखो दस मेटेलिक लस्टर्स कैन बी पॉलिश्ड, बेटा जो इनका मेटेलिक लस्टर्स होता है ना वो यूज कर सकती है पॉलिश के लिए, एक मेटल की सरफेस पर, सरफेस से दूसरी मेटल की सरफेस पे बेटा। ठीक है, जो पाउडर की फॉर्म होती है इनकी वो हम बेटा यूज कर सकते हैं। सेकेंडली पॉइंट बताता है बच्चों इसका, दे हैव हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स, इनके जो बॉइलिंग पॉइंट्स और मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं ना वो बहुत हाई होते हैं, इनके जो मेल्टिंग्स और बॉइलिंग पॉइंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्या होते हैं हायर होते हैं बच्चों। इसी तरह फिर बेटा कहते हैं कि इनकी बेटा मेलेबल और डक्टाइल्स, मेटल की ये दो करेक्टरिस्टिक्स होती है, यानी हम इनको शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं और इनको वायर में। ठीक है, लेकिन जैसे हमारे पास आयरन की शीट्स होती है, ठीक है बेटा, कॉपर की शीट, कॉपर की वायर हो गई है, जैसे ये इलेक्ट्रिक फैन हमारे घरों में लगे हुए हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होता है इसमें कॉपर की वायर होती है, वायरिंग हो जाती है, ठीक है, और साथ बेटा उसमें होती है सिल्वर की होती है, तो वो क्या बनी होती है डक्टाइल होती है। ये मेटल की जो प्रॉपर्टीज होती है बच्चों इसमें, इसको हम कहते हैं ये मेटल की करेक्टरिस्टिक्स है ये, ठीक है, वायर डक्टाइल। नेक्स्ट बच्चों कहता है कि दे आर गुड कनेक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, देखो ये इनमें से इलेक्ट्रिक करंट ईजिली जो है ना वो पास हो जाते हैं, दे आर गुड कनेक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, इनमें से जो है इलेक्ट्रिक करंट बहुत आसानी के साथ बेटा क्या हो जाता है, क्योंकि देखो इसमें जो है ना इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन बेटर से हो रही है, इसलिए क्या करते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी जो क्या होती है कनेक्टर होते हैं। इसी तरह सिक्स पॉइंट बच्चों का बताते हैं, दे हैव हाई डेंसिटीज, इसकी जो डेंसिटीज होती है वो क्या होती है बहुत ज़्यादा होती है, इसकी हाई डेंसिटी होती है, दे आर हार्ड, ये बच्चों क्या होते हैं हार्ड होते हैं। ठीक है, एक्सेप्ट किसके बेटा सोडियम और पोटाशियम के, क्योंकि ये दोनों सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट मेटल। अच्छा, ये इसकी थी केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टीज, अब हम चलते हैं बच्चों इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज पर, इसकी जो है ना केमिकल प्रॉपर्टीज बच्चों को कौन सी होती है। सबसे पहले वही बात जो हमने इंट्रोडक्शन में सीखी है
ये बच्चों क्या करती है, इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी, इलेक्ट्रॉन लॉस करती है, पॉजिटिव आयन बनाती है बेटा, ठीक हो, इसको हम कहते हैं ये केटाइन फॉर्मेशन होती है। इसी तरह बेटा जब ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है, सेकंड प्रॉपर्टी इज दे रीडली रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म बेसिक ऑक्साइड्स। ये बेटा क्या करती है, जब ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगी तो बच्चों क्या बना देती है, ऑक्साइड बना देती है, बेसिक ऑक्साइड बना देती है। They usually form ionic compound with non-metal. जी बच्चे जब ये आयनिक कंपाउंड के साथ मिलती है, जब ये नॉन मेटल के साथ बेटा रिएक्ट करेगी तो बेटा ये क्या बना देती है, आयनिक कंपाउंड। हम पिछली बेस्ट एग्जाम्पल सीखी हुई है सोडियम क्लोराइड। अब सोडियम क्या है, मेटल है, क्लोरीन क्या है बेटा, नॉन मेटल है, लेकिन जब दोनों मिलते हैं तो क्या बना देते हैं, आयनिक कंपाउंड बना देते। यहाँ पर वो यही बात बता रहे हैं कि ये जब नॉन मेटल के साथ ही मिलते हैं तो ये आयनिक कंपाउंड बना, इस तरह पोटाशियम क्लोराइड है, पोटाशियम ब्रोमाइड है, ठीक है बच्चों, ये सारे के सारे क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड। आयनिक कंपाउंड बनते कहते हैं जब मेटल और नॉन मेटल आपस में रिएक्ट करती है, यानी मेटल इलेक्ट्रॉन लॉस करता है और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को गेन करती है, लॉस और गेन की फॉर्मेशन से जो कंपाउंड बनता है उसको हम बेटा क्या कहते हैं, आयनिक कंपाउंड का चलो देखते हैं, ठीक है। इस तरह फिर लास्ट और नेक्स्ट बेटा हमारे पास दे हैव मेटेलिक बॉन्डिंग, इनकी जो बेटा बॉन्डिंग होती है वो मेटेलिक होती है। अब नेक्स्ट आ जाएगा पेज नंबर 140 का। अब पेज नंबर 140 पर कहता है इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर, कि इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर क्या होता है। शुरू में हमने ये बात सीखी है कि जो मेटल होती है ना बेटा वो इलेक्ट्रॉन लॉस करती है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी उसको हम कहते हैं ये इलेक्ट्रो पॉजिटिव या फिर मेटेलिक करेक्टर कहलाता है। यानी किसी भी मेटल का इलेक्ट्रॉन लॉस करने की सलाहियत, ठीक है, उसको हम कहते हैं ये इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी या फिर मेटेलिक करेक्टर बच्चों कहलाता है। दे मोर इजली मेटल, हाँ जितने बेटा इलेक्ट्रॉन वो लॉस करेगी उतनी ही ज़्यादा वो क्या होगी, इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर होगा, मेटेलिक करेक्टर होगा। ये डिपेंड करते हैं उसके इलेक्ट्रॉन बच्चों लॉस करने का, कि जितने इसमें इलेक्ट्रॉन ये लॉस करती जाएगी ना उतना ही बेटा उसमें क्या होगा, जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो जिसमें इलेक्ट्रॉन जितने कम लॉस होंगे उसका बेटा जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर या जो मेटेलिक करेक्टर होता है वो क्या होता है बच्चों, कम होता है, लेस हो जाता है। यही वो हमें बता रहा है, मेटल्स हैव अ टेंडेंसी टू लॉस देयर वैलेंस इलेक्ट्रॉन, यानी जितने उसके मेटल में से क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन लॉस होते हैं, इस प्रॉपर्टी ऑफ मेटल इज नोन एज इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी, उसको मेटा क्या कहते हैं, ये इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी कहलाता है या फिर मेटेलिक करेक्टर बच्चों कहलाता है। हिंदी से बात हमें आगे बता रहे हैं, अभी सीखी है हमने कि द मोर इजली मेटल्स लॉस इट्स इलेक्ट्रॉन, जितने मेटल में से ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे, ठीक है, इतनी ही बेटा वो मोर क्या होगी, इलेक्ट्रो पॉजिटिव। The number of electron lost by metal is called valency. बेटा किसी एलिमेंट से, किसी एटम से जितने इलेक्ट्रॉन लॉस होते हैं उसमें बेटा उसकी वो क्या होती है, उतनी ही वैलेंसी होती है, ठीक है। ये निशान बेटा अभी आया है, हमने यूनिट नंबर 8 स्टार्ट किया हुआ है और पेज नंबर है बच्चे 140, ठीक है। पीछे से हमने मेटल का इंट्रोडक्शन किया, उसके बाद प्रॉपर्टीज किया, अब हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर। जिशान बेटा जो अभी क्लास में इन होगा, ठीक है, पेज नंबर 140 होगा। सो अब क्या होता है बेटा, इसमें कोई भी एटम जितने इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, लॉस करेगा, उतनी ही बेटा उसकी क्या बन जाती है, वैलेंसी बनती है, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, ये वैलेंसी बच्चों कहलाती है। जैसे सोडियम है,
सोडियम बेटा एक इलेक्ट्रॉन लॉस करती है, इसकी वैलेंसी कितनी होगी? 1 ओम। पोटाशियम है, 1 इलेक्ट्रॉन लॉस करता है, इसकी वैलेंसी बच्चे कितनी होगी? 1 ओम। कैल्शियम है, कैल्शियम क्या करता है? 2 इलेक्ट्रॉन लॉस कर देते हैं। इसी तरह हमारे पास जिंक है, जिंक मेटल के 2 इलेक्ट्रॉन लॉस, तो ये बेटा हमारे पास क्या हो जाएगी? इसकी वैलेंसी जिंक की 2 हो जाएगी। ठीक है, जिंक की जो वैलेंसी हमारे पास आएगी वो बेटा कितनी आ जाएगी? 2 आ जाएगी। यानी जितने ये इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, देखिए बच्चे हमारे पास क्या हो जाएगी। जैसे एलुमिनियम है, एलुमिनियम जो है वो 3rd इलेक्ट्रॉन लॉस करती है, तो इसकी बेटा जो वैलेंसी होगी एलुमिनियम की वो 3rd होगी। अब इसे करते हैं ट्रेंड, तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी है इसके ट्रेंड क्या होना चाहिए, इसमें बेटा ग्रुप में और पीरियड में, ये आज इसमें ट्रेंड देखते हैं। ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर इंक्रीज होती है डाउन द ग्रुप बिकॉज साइज ऑफ एटम इंक्रीज। इलेक्ट्रोपॉजिटिव जो करेक्टर है वो इंक्रीज होगा किसमें? ग्रुप के अंदर होगा, क्यों? क्योंकि जो साइज ऑफ एटम है ना वो क्या होता है? इंक्रीज हो जाता है। अब देखिए जो लिथियम एक्स्ट्रा क्या मेटल एक लेस इलेक्ट्रो पॉजिटिव होता है देन सोडियम की, क्योंकि बेटा इनमें जो है इनका जो साइज ऑफ एटम है उसमें क्या होता है? स्मॉलर होता है। इसी तरह इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर ऑफ डिक्रीज होता है पीरियड के अंदर, और हम जब हम लेफ्ट से राइट की जानब जा रहे होते हैं पीरियोडिक टेबल, वजह क्या होती है? क्योंकि जो एटॉमिक एटॉमिक साइज है वो कम हो रहा होता है, वो न्यूक्लियर चार्ज है वो ज़्यादा है, जब न्यूक्लियर चार्ज जब एटॉमिक साइज क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, तो न्यूक्लियर चार्ज बच्चों क्या हो जाता है? ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, इसी तरह ये क्या हो जाता है कि इलेक्ट्रोवोल्ट करेक्टर डिक्रीज हो जाता है किसमें? पीरियड के अंदर। एलिमेंट्स आर स्टार्ट फ्रॉम द पीरियड आर मोर डेलिकेट, दिस करेक्टर डिक्रीजेस एज वी मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट अलोंग द पीरियड। अब चेस का ये एक टॉपिक गौर करते हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एंड आयनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, क्योंकि इसका एक टॉपिक हम गौर करेंगे, इसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट हम आपसे उसी के लिए करेंगे। 145 अब बेटा हम चलते हैं इसके इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी एंड आयोनाइजेशन, इन दोनों में जो है ना क्या हमारे क्या बेटा इन दोनों के अंदर जो है ना बेटा रिलेशन होते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी और साथ में तक है इसमें आयोनाइजेशन। मोहम्मद नवीद आरिफ अभी आया ये बच्चा, बेटा पेज नंबर 140 पर है, हमने यूनिट नंबर 8 स्टार्ट किया हुआ है, हमारा इसलिए जो आप लोगों को सिलेबस सेंड किया है तो हम लास्ट यूनिट स्टार्ट किया हुआ है हमने, तो पेज नंबर है बेटा 140। कोशिश किया करो जल्दी बच्चों क्लास में आया करें, ठीक है? ये हाफ टाइम गुजारने के बाद आप आए, कोई जनवर मजबूरी हो तो वो तो ठीक लगता है, लेकिन ऐसे नहीं होता, ठीक है? लेट होना जी। अब उसने क्या कहता है जी, इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर और इसके साथ बेटा आयोनाइजेशन आयोनाइजेशन एनर्जी बेटा। ठीक है, देखिए बच्चों जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर है ना वो डिपेंड ही आयोनाइजेशन एनर्जी पर करते हैं, क्योंकि आयोनाइजेशन एनर्जी भी क्या होते हैं उसमें बेटा इलेक्ट्रॉन लॉस होते हैं, और इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर क्या होते हैं उसमें बेटा यही चीज़ होती है। यही चीज़ हमें बताना चाह रहे हैं कि जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर है वो डिपेंड करेगा आयोनाइजेशन एनर्जी पर। ठीक है, अगर क्या करेगा विच इज इन टर्न डिपेंड अपॉन द साइज एंड न्यूक्लियर चार्ज ऑफ द एटम्स, स्मॉल साइज एटम्स विद हाई न्यूक्लियर चार्ज, पीछे हम पढ़ कर भी आए हैं पीरियड में, हम जब साइज ऑफ एटम डिक्रीज होता है ना उसके ऊपर जो न्यूक्लियर चार्ज होता है वो ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, इंक्रीज हो जाएगा, और जो आयोनाइजेशन एनर्जी या वैल्यू वो भी क्या हो जाएगी? हायर हो जाती है। जब न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होते हैं तो जो आयनाइजेशन एनर्जी होती है वो हायर हो जाती है बेटा। इन दिस वे एटम हैविंग हाई आयनाइजेशन एनर्जी आर लेस
इलेक्ट्रो पॉजिटिव और मेटेलिक क्रिस्टल। अब ये बात याद रखिएगा कि जब आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा हो जाती है ना, तब बेटा जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर होता है और जो मेटेलिक करेक्टर होते हैं वो क्या हो जाते हैं, लेस हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि वहां पे साइज ऑफ एटम कम हुआ और न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा हो गया। जब न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा हो गया तो आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा हो जाती है। जब आयोनाइजेशन एनर्जी बेटा ज्यादा होगी तो इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा, क्योंकि उसमें से इलेक्ट्रॉन लॉस दर लॉस होते जाएंगे। इसलिए कहते हैं डेट इज द रीजन अल्कली मेटल हैव द लार्जेस्ट साइज एंड लोवेस्ट आयोनाइजेशन एनर्जी इन द रिस्पेक्टिव पीरियड। हम अल्कली मेटल का बता रहे हैं कि उनके साइज क्या होते हैं, लार्ज साइज होते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी इन द रिस्पेक्टिव पीरियड बेटा। इसी तरह बेटा दे हैव हाईएस्ट मेटेलिक करेक्टर कंपैरिजन ऑफ सोडियम एंड मैग्नीशियम। अब नीचे बेटा उसने हमें क्या दे दिया, देखें एक शेल दे दिया। ये पेज नंबर 140 पर आए, ये सोडियम है बेटा, उसमें हमारे पास क्या होते हैं, टू और वन। ठीक है, टू इलेक्ट्रॉन हो गए हमारे पास और साथ उसके बेटा क्या हो गए, वन इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, तो और लास्ट शेल में कितने होते हैं इसके, वन। इसी तरह जब हम टॉर्शन की तरफ जाते हैं, मैग्नीशियम की तरफ जाते हैं, तो इसमें बेटा क्या होता है, फर्स्ट शेल में टू, सेकेंड में एट और थर्ड में क्या होते हैं, टू होते हैं। तो अब जो एटॉमिक साइज है सोडियम का वो 180 ppm होता है, और जो एटॉमिक साइज है बेटा इसका मैग्नीशियम का वो क्या होता है, 160 ppm। इसी तरह आयोनाइजेशन एनर्जी बताया 496। अब इसकी कम है देखो किसे, इसे बेटा पोटाशियम मैग्नीशियम से, मैग्नीशियम में कितनी होती है, 730 है। इसी तरह फिर आगे बता देता, आयोनाइजेशन ऑफ एनर्जी जब हाई है, ठीक है, टू एंड आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ मैग्नीशियम इज वेरी हाई, वो इससे भी ज्यादा, जैसे सिंगल इसके है 730 है, जब इसमें से सेकंड इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो ये क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी बेटा। ठीक है, इट इज बिकम टू रिमूव दिस कर सेकंड इलेक्ट्रॉन का मैग्नीशियम आई न्यूक्लियर चार्ज अट्रैक्ट रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन स्ट्रांगली एज अ रिजल्ट ऑफ दिस अट्रैक्शन साइज ऑफ आयन क्या हो जाते हैं बेटा, डिक्रीज हो जाते हैं। जो साइज ऑफ आयन होंगे वो डिक्रीजेस हो जाते हैं इसमें से। इसी तरह बेटा लास्ट में कहते हैं सिमिलरली ऑल द एलिमेंट्स ऑफ अल्कलाइन अर्थ मैटर हैव हाई आयनाइजेशन एनर्जी एज कंपेयर टू द अल्कली मैटर। ठीक है, जितनी भी अल्कलाइन अर्थ मैटर है बच्चों, इनके जो बेटा क्या होते हैं हमारे पास आयनाइजेशन जो एनर्जी होती है वो हायर होती है, इसके नाम था अल्कली मेटल के। अब कुछ इसने बेटा इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे दिया, ये लास्ट पे ये देखें सबसे पहले लिथियम है। ठीक है, इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास 2s1 होता है बेटा, तो इसकी ये जो आई ई लिखा होगा ये आयोनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, जहाँ पे ऊपर देखेंगे ऊपर लिखा हुआ ना मेटल, उसके बाद एटॉमिक नंबर और उसके बाद बेटा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद लिखा है मैक्स आई ई। ये जो बच्चों आई ई है से हम कहते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी। सोडियम बेटा एटॉमिक नंबर 11 होता है, ठीक है, इसकी एनर्जी 496 है। इसी तरह फिर पोटाशियम की बता रहे हैं, पोटाशियम का 19 है, इसकी बेटा 490 है। रेडियम का बता रहे हैं बच्चों, इसकी 403 है। और इसी तरह बेटा सीजियम का बता रहे हैं, तो ये बेटा इसकी जो है आयोनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, तो लास्ट लोअस्ट लोअर आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ अल्कली मेटल्स में दे आर मोर लेस देन अल्कलाइन अर्थ मेटल्स से बेटा। ठीक है, ये अल्कली मेटल क्या हो जाएंगे, मोर लेस हो जाएंगे इससे अल्कलाइन बच्चे जो अर्थ मेटल हो। अच्छा, तो ये बच्चों हमने इसको जो है ना यहीं तक करना था आज। ठीक है, तो उसमें जो है ना हमारे पास है, इसमें हमने जो आज चीज़ें सीखी हैं, मेटल क्या होती है ठीक है बेटा, उसके बाद रिएक्टिव मेटल, मोर रिएक्टिव मेटल और तीस रिएक्टिव बच्चों, उसके बाद फिर हमने जो उसकी प्रॉपर्टीज की है,
उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज है, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी। तो नेक्स्ट पेज पर बेटा हमने इसमें बेटा इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर सीखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद क्वेश्चन में पूछा जाता है मेटैलिक करेक्टर या इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर। इसी तरह से ट्रेंड ऑफ इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर हमने सीखे हैं, तो ये ग्रुप में क्या होती है और बेटा पीरियड में क्या होगी, ठीक है। और इसी तरह फिर हमने इलेक्ट्रोपॉजिटिव एंड आयोनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती है और आयोनाइजेशन एनर्जी होती है, इन दोनों में क्या बेटा होते दोनों के दरमियान रिलेशन होता है, ठीक है। तो आज के लिए बेटा इतना ही है, जितना मैंने ये पढ़ाया है पेज नंबर 130 से लेकर 138 से लेकर बेटा 39 40 41 तक, ये बेटा आप लोग अच्छे से क्या करेंगे इसको रिवाइज करें, ठीक है, अच्छे से इसकी लर्निंग करेंगे, ठीक है, अच्छे से इसकी लर्निंग करेंगे आप बेटे उसको, और फिर जो है ना इसको याद कर इसको एक बार अपनी कॉपी पर रख रजिस्टर कर आप लोग इसको लिख लें, ताकि जो है ना ये अच्छे से याद हो जाए, पेपर आ रहे हैं, ठीक है, अपनी तैयारी जो है ना ये साथ साथ करते रहे। 3 तारीख को भी केमिस्ट्री का पेपर है, उसकी तैयारी बेटा शुरू रखें, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट वीक में फिर जो भी चीज़ें आप लोग आप लोगों से हमें डिस्कशन करनी है, सुनना है, पूछना है, इस बच्चे को जिस चैप्टर में टॉपिक में कोई प्रॉब्लम होगी वो बेटा मुझे जो है ना फिर शेयर करेगा, ठीक है। नहीं आप लोगों की डायरी है, इसको बेटा जो है ना आप लोगों ने अच्छे से लर्निंग करें, अगर किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन है तो बेटा मुझे हैंड रेज करें, मुझे बता दी सर इस कॉपी में उससे ये क्वेश्चन बनेगा। चलो ठीक है बेटा, अगर कोई क्वेश्चन नहीं है ठीक है, देखते हैं, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।